नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल टेक्निकल रविंद्र पे। आज आपके लिए लेके आए हैं आहूजा 200 वाट 12 इंची स्पीकर। तो देखिए कुछ इस प्रकार के ये स्पीकर होते हैं। और ये देखिए यहाँ पे आहूजा की ब्रांडिंग, मॉडल नंबर रहेगा इसका DX12F200 और हाई पावर PA लोड स्पीकर होता है ये। 200 वाट इसका RMS, 400 वाट प्रोग्राम पावर। और ये देखिए 30 सेंटीमीटर 12 इंची 8 ओम का रहेगा, 200 वाट रहेगा और 2 इंची की वॉइस कॉल रहेगी और ड्यूल कॉन फुल रेंज का पेपर रहेगा, मेड इन इंडिया रहेगा दोस्तों। यहाँ पे मिल जाते हैं आपको कनेक्शन टर्मिनल इसके, और यहाँ पे स्पीकर के सीरियल नंबर, बारकोड वगैरह, होलोग्राम वगैरह सब मिल जाएगा। और यहाँ पे देखिए कंपनी की एम्बोसिंग मिल जाएगी छज्जे पे आपको, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की। तो दोस्तों ये 4 पीस अभी फिट करेंगे बॉक्स के अंदर, तो बने रहेगा वीडियो में लास्ट तक प्राइस वगैरह जानने के लिए और कैसे क्या इसके कनेक्शन वगैरह होते हैं, पूरा डिटेल वीडियो बनाएंगे। तो देखिए दोस्तों, हमने इसमें प्लस और माइनस के तार लगा लिए हैं। अब इसी प्रकार से चारों स्पीकरों पे लगा लेंगे और फिर इनको बॉक्स के अंदर फिटिंग करेंगे दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, चारों स्पीकर के कनेक्शन कर दिए हैं प्लस माइनस के। अब इनको बॉक्स में फिट करते हैं। तो बॉक्स दिखा देता हूँ मैं आपको एक बार, कौन से बॉक्स में लगा रहे हैं। तो ये देखिए 12 इंची डबल वाला बॉक्स है ये, इसके अंदर लगाएंगे। सबसे पहले इसकी जाली खोल लेते हैं बॉक्स की। काफ़ी अच्छी क्वालिटी का बॉक्स है। देखिए दोस्तों बॉक्स की क्वालिटी, 2 12 इंची और ऊपर एक ट्यूटर और 2 एयर पास इसमें। पीछे कनेक्शन प्लेट है और स्टैंड पे लगने के लिए ये होल निकाल रखा है यहाँ पे। तो कनेक्शन वगैरह देखते हैं, बने रहेगा वीडियो में। तो देखिए दोस्तों कुछ इस प्रकार से ये दोनों स्पीकर इसमें लग जाएंगे। तो चलो फिटिंग करते हैं। और इसमें लग जाएगा ये ट्यूटर, इसको तो केवल बंद करना है क्योंकि लाइव में चलेगा, तो इसमें ट्यूटर का काम नहीं है। दोनों स्पीकर के तार छील लेंगे और फिर दोनों को एक जगह कर देंगे बाहर निकालने के लिए। इस प्रकार से सभी पेच लगा लेंगे इनके सबके। तो एक बार सभी को तैयार कर लेते हैं, कस लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों बॉक्स फिट हो गया पूरा। ऊपर ट्यूटर लगा दिया, 2 12 इंची आहूजा के लगा दिए, 200 वाट के जो भी आपको दिखाए थे। और अब इसको एक बार बैटरी से टेस्ट कर लेते हैं, फिर एम्पलीफायर पे टेस्ट करेंगे जाली लगा के। तो देखिए
बॉक्स की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और प्राइस लास्ट में बताऊंगा, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा कि कंप्लीट बॉक्स ये कितने का पड़ा अपने। और किसी भाई को चाहिए तो संपर्क कर लेना। तो दोस्तों बैटरी से तो ओके हो गया और जो प्लस माइनस के कनेक्शन थे बिल्कुल ठीक है। और अब एक बार इसकी साउंड की क्वालिटी टेस्ट कर लेते हैं कि कैसी क्या क्वालिटी हमारे को इसमें मिलती है। तो दोस्तों ये थी साउंड की क्वालिटी, कैसी क्या लगी आपको कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और ये लाइव में चलेगा तो कमेंट में बताइएगा कि जो साउंड क्वालिटी आपने टेस्ट की अभी कैसी लगी आपको। तो दोस्तों टेस्टिंग हो गई, अब इसकी जो जाली है बॉक्सी वो लगा लेते हैं और फिर एक पेयर और कसेंगे और फिर दोनों पेयर को एक साथ चेक करेंगे। और बने रहेगा वीडियो में लास्ट तक प्राइस वगैरह जानने के लिए। और किसी भाई को चाहिए तो कमेंट कर सकता है। बॉक्स अलग से मिल जाते हैं और स्पीकर जो भी कंपनी का आपको चाहिए सब मिल जाएंगे। आहूजा वगैरह, ऑडियोटोन वगैरह, HRA वगैरह, नेशनल, जिस भी कंपनी का आपको स्पीकर डलवाना है वो डल जाएगा दोस्तों। बने रहेगा वीडियो में।